सो गाइस वेलकम बैक टू चैनल रियलमी 5 आ चुका है हाथ में। आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। रियलमी 5000 mAh की बैटरी। वेलकम बैक टू चैनल। लेट्स गेट स्टार्ट टू द व्लॉग गाइस। बहुत मज़ा आएगा ये व्लॉग में। एकदम अमेजिंग और तगड़ा फ़ोन है ये, देख लो आप। तो ये रहा बॉक्स पूरा, देख सकते हो आप लोग। रियलमी 5 लिखा हुआ, 5000 mAh की बैटरी, क्वाड कैमरा के साथ। तो यहाँ पे भी लिखा हुआ है रियलमी 5। तो पीछे स्पेसिफिकेशंस यहाँ पे नहीं मिलेंगे, अंदर मिलेंगे एक्चुअली फ़ोन के। और प्राइसिंग ओके। प्राइसिंग कलर है क्रिस्टल ब्लू और डेट है 2019-9/5 की, मतलब डे बहुत ये एक्चुअली पैकेज है इसका। तो और ओके, अब सबसे पहले इसको खोलते हैं, अनबॉक्स करेंगे। तो सबसे पहले ऊपर है रियलमी लिखा हुआ है, वेलकम टू रियलमी फैमिली। और इधर मिलता है अंदर एक हमारा फ़ोन। सबसे पहले ये खोलते हैं, हमें अंदर मिलेगा एक केस जो कि बहुत स्मूथ रहने वाला है, नहीं टूटने वाला है। और अंदर मिलता है कुछ बेसिक पेपर वर्क, क्विक स्टार्ट गाइड और एक बेसिक पेपर वर्क जिसको हम साइड में रखेंगे अभी। और नीचे मिल जाता है हमारा कड़क कड़क फ़ोन, जो कि ये रैप में आता है यहाँ पे क्रिस्टल ब्लू कलर के साथ। तो इसी रैप को, इसको फ़ोन को सकते हैं साइड में। तो सबसे पहले यहाँ पे नीचे हमें मिलता है सिमुलेटर टूल। और एक्चुअली जो है, सॉरी, चार्जर मैंने पहले ही बाहर रख दिया था। तो ये रहा चार्जर, और इसका जो आउटपुट है वो है 5 वोल्ट 2 एम्पियर, मतलब फास्ट चार्जर तो नहीं है, पर एक सिमुलेटर टूल मिलता है और बस उतना ही मिलता है। तो इसको भी हम रखेंगे अब साइड में और लेंगे हम हमारे मेन फ़ोन को हाथ में। तो इसको सबसे पहले रैप को हटाते हैं, अभी फ़ोन को निकालते हैं। ओके, तो एकदम नया नया चमकता धमकता फ़ोन है यहाँ पे। ये देखिए क्रिस्टल ब्लू कलर, एकदम रिफ्लेक्टिव कलर है बहुत। रियलमी लिखा हुआ है यहाँ पे। और 5 कैमरा टोटल फ़ोन में, फ्रंट का एक, और ये रियर कैमराज, 1 एलईडी फ्लैश, फिंगरप्रिंट स्कैनर। तो अब इस फ़ोन को बूट करते हैं, बूट करने के बाद मिलता हूँ। सो गाइस, मैंने कर दिया है फ़ोन को बूट एकदम टोटली, और ये मैंने फिंगरप्रिंट भी डाल दिया है मेरा। तो यहाँ पे मिलता है एक अच्छा सा और बहुत बड़ा सा स्क्रीन हमें, देख सकते हैं आप। स्क्रैच गार्ड भी लगा हुआ है, और ये रहा फ्रंट फैकिंग कैमरा विद नॉच। तो सबसे पहले हम इसका कैमरा चेक करेंगे, जो इम्पोर्टेंट है बहुत। ये देख सकते हो आप, यहाँ पे पूरा कैमरा है यहाँ पे। तो कैमरा की जो सेटिंग्स है वो आपको बाद में बताऊँ। सबसे पहले यहाँ पे हमें मिलता है एक बहुत ही बड़ा स्क्रीन बीच में। और अबाउट फ़ोन में जाएंगे तो कलर ओएस वर्जन है V601, एंड्रॉयड वर्जन 9 पे चल रहा है, ऑक्टा कोर प्रोसेसर पे। रैम है 4GB 128GB स्टोरेज के साथ। और एंड्रॉयड पैच है अगस्त का महीने का, तो ज़्यादा पुराना नहीं है। और ये मिलते हैं अभी फेस आईडी हम एनरोल कर देंगे। यहाँ पे मैं फेस आईडी आपको एनरोल करके दिखा देता हूँ एक बार। पहले बार जब मैंने किया था तब मिला एप्पल है, एप्पल जैसे लग रहा था, पर ये जैसे हम एनरोल करेंगे अब इसको, तो टोटली एनरोल हो चुका है ये। अब ऑफ करते हैं। तो बहुत 0.1 सेकेंड्स के टाइमिंग में अनलॉक हो रहा है फ़ोन। ओके, तो अब डायरेक्टली अनलॉक हो रहा है फ़ोन। लॉक स्क्रीन दिख रहा ही नहीं है, कभी कभी दिख रहा है, कभी कभी नहीं दिख रहा है। ओके, तो इसमें ऐप लॉक का भी है इनबिल्ट, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और अब मैं आपको बताता हूँ, ये वाला है जो है, ये अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा है। ये है आपके लिए डेप्थ सेंसर,
और f1.8 टेम्परेचर के साथ में आता है ये मिड रेंज फ़ोन। आजकल सब मिड रेंज फ़ोन में ऐसा सब आते हैं। तो टोटल 4 कैमरा है रियर में, वाइड एंगल, डेप्थ सेंसर, एक है मैक्रो। मैं कुछ फ़ोटोज़ दिखाऊंगा आपको, बहुत तगड़े हैं सब। वाइड एंगल, डेप्थ सेंसर, मैक्रो और बाद में पोर्ट्रेट के लिए। तो ये रहा। अब कुछ फ़ोटोज़ आपको मैं दिखाता हूँ आपकी स्क्रीन पे। अगर मैं आपको दिखाऊं राइट साइड में, तो यहाँ पे है पावर लॉक बटन और यहाँ पे है वॉल्यूम अप एंड डाउन के लिए बटन। तो सबसे पहले हमें सिम्युलेटर टूल से सिम स्लॉट देख लें, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है कि आई होप ड्यूल ओके यस, ट्रिपल सिम स्लॉट, 1 मेमोरी कार्ड, 2 सिम कार्ड्स। यो मतलब बहुत ही मज़ा आ जाएगा। मेमोरी कार्ड तो लगाने की ज़रूरत नहीं, 128 GB स्टोरेज है, पर अगर एक्स्ट्रा की ज़रूरत है तो मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं 2 सिम कार्ड के साथ। इसको हम अंदर डाल देते हैं और ये सिम्युलेटर बॉक्स का ही है एक्चुअली। ये रहा। बहुत कलर मतलब शाइनी है, मज़ा आ रहा है, मतलब रिफ्लेक्श कर रहा है। फिंगरप्रिंट स्कैनर भी बहुत तेज़ है, जैसे मैं टच करता हूँ अनलॉक हो ही जाता है, मतलब विद इन 0.1 सेकेंड। ओके, थोड़ा दबा कर करना पड़ेगा। ओके, और अगर मैं स्वाइप भी करता हूँ इसको यहाँ से, तो ये देखिए हो जाएगा। ऊपर से नीचे स्वाइप करूँगा तो भी हो जाएगा। मतलब इजीली फिंगरप्रिंट स्कैनर अनलॉक हो जाता है। और अगर मैं मेरी आंखें बंद कर दूँ, जैसे कि आप देख सकते हो आंखें बंद है, अभी आंखें बंद करके फेस आईडी अनलॉक करने की ट्राई करते हैं, तो नहीं हो रहा है। तो अब मुझे वापस आंखें खोल के ये प्रेस करना पड़ेगा, तब भी होगा ये अनलॉक। सो गाइज, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को दबाना मत भूलना, क्योंकि ये जो है बहुत तगड़ा फ़ोन है। फ़ोटोज़ बहुत तगड़ी आती है इससे। और ये सब देख सकते हो लाइंस है यहाँ पे आपको दिख रही होगी, यहाँ पे वाइड एंगल मोड में इसलिए। और वाइड एंगल कैमरा मतलब यार मज़ा ही आ जाता है कुछ। ये आप देख सकते हो इतना आपको दिख रहा है। अब देखिए वाइड एंगल ऑन किया, मतलब पूरा माउस दिख गया। अभी यहाँ पे आपको मेरा माउस नहीं दिख रहा है, अब वाइड एंगल चालू कर दो, माउस दिख गया है यहाँ पे। तो वही फ़ोटोज़ आपको दिखाई मैंने, वही देख लो आप अभी। सो बाय गाइस, सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग।